ये पुराने इंजन को मिलिंग करने का प्रोसेस है, जिसमें हाई स्पीड कटिंग टूल को इंजन की सतह से गुजारते हैं और ये घूम घूम के ऊपर से पतली लेयर को हटा देता है। इसका हर एक पास 0.05 mm जितना कम होता है। लेकिन हम पुराने इंजन को माइलिंग क्यों कर रहे हैं? दरअसल समय के साथ इंजन का हेड हीट और प्रेशर के कारण मुड़ सकता है, जिससे इंजन की सीलिंग और इफिशियंसी बहुत खराब हो जाती है। इसलिए हेड को मिलिंग करके प्लेन बनाया जाता है ताकि उसकी प्रॉपर सीलिंग बनी रहे।